नमस्कार दोस्तों, आपका अपने YouTube चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम यह बात करने वाले हैं कि जिन उम्मीदवारों को बिहार पुलिस स्टेनो असिस्टेंट एसआई एडमिट कार्ड का बेसब्री से इंतज़ार था, उन उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी है। दोस्तों, बिहार पुलिस अधीनस्थ सेवा आयोग ने स्टेनो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। जिन उम्मीदवारों ने बिहार पुलिस स्टेनो सहायक उप निरीक्षक भर्ती के लिए अपना पंजीकरण किया है, वह अपना प्रवेश पत्र बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आप इसी तरह की वीडियो व गवर्नमेंट जॉब से संबंधित पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक करें तथा शेयर करें और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर दबाएं